चलो देखते हैं कि चिकन लॉलीपॉप कैसे बनता है, क्या क्या लगता है उसमें मसाला वो भी देखते हैं, कैसे बनता है वो भी देखते हैं। मैं मसाला मिक्स करके डाला, 2 अंडा डाल दिया, इसको मिक्स किया, बेसन डाल दिया ऊपर से, क्या मैदा, ये कुछ होगा पापड़ी के साथ, उसमें तेल में फ्राई करेगा, फ्राई करके डाल दिया।